गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो यस्टरडे डेट ऑफ आरबीआई असिस्टेंट मेन एग्जामिनेशन वाज अनाउंस्ड एंड विद दैट लॉट ऑफ क्वेरीज, लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन इज रिक्वायर्ड बाय द कैंडिडेट्स. एंड वन मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आस्क्ड बाय मोस्ट ऑफ यू इज, सर, हाउ मच करंट अफेयर्स वी शुड कवर फॉर दिस एग्जाम. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Because this exam was planned for March end, and you prepared the current affairs from October 2019 onwards. Then it got postponed. Month after month you covered the current affairs. But now this examination is happening in November. November and March means a gap of 8 months. Too long a period. Now, should I prepare 6 months before the examination or I prepare from November 19 onwards? This is a question which is haunting the mind of many candidates. Now, the question comes, can anybody is capable of answering this question? Answer is no, because nobody has seen the examination paper. But still, there are some triggers. There are some information through which we can guess what will be the likely shape of our examination. Now, what are the other exams that is postponed and happened recently? One is NABARD main. Another is SSC CHL. Now, if we look at these two examinations, the current affair that came in these papers is older. That means they have covered January, February, March 2020. So if we go by this pattern, that means any question can come from November 19 onwards. But if we go by the normal logic, current affair means recent, and usually the papers are dynamic in nature. Dynamic means they draw the paper from the question bank, and the question bank is updated on daily basis. So from that point of view, even the question that is as early as November can also come. So now this has put the candidates into a very, very difficult situation, how much we should read. Now we are going for an examination, and the examination that is going to be very, very tough. In this sense, all the candidates, those have cleared the pre, have scored more than 90 at their pre level. So all are very, very capable candidates. And one out of four, one out of five, or one out of 10, we don't know in how many ratio they have qualified for main. They will clear the final result. So as competition is tough and the candidates are equally competent, who will win? Who have covered the most? So my advice is, don't take any chance. Cover current affairs from November 19 onwards. You have already prepared for the mains because the main was suddenly postponed. So you was prepared. That means you have already read the older material. Then you continue to read the material, because I always said exam can happen anytime, exam can happen anytime. Continue your study. So I am hopeful you have studied the in-between current affair also. So now you have to only revise that. And for revision, I am suggesting you a very good source, the current affair source. Subscribe the current affair PDF for 2019 and 2020 from here. And just go on reading. Adequate time is there. Do fast reading. You will cover. Every additional mark scored is a step towards success. Mind it. It's a very, very fierce competition for RBI assistant main. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. RBI असिस्टेंट मेन की डेट आ गई तो चिंताएं शुरू हो गई.
चिंता शुरू हो गई तो क्वेश्चन शुरू हो गए। एक क्वेश्चन बहुत फ्रीक्वेंटली आप लोग पूछ रहे हैं कि सर इसमें करंट अफेयर कब से आएगी। अब किसी ने पेपर तो देखा नहीं है, अब पेपर देखा नहीं है तो कैसे बताएगा कि कब से आएगी। तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा हमारे आसपास जो इवेंट्स हो रहे हैं क्या उससे कोई हिंट मिल रहा है, और कौन से ऐसे एग्जाम हैं जो पोस्टपोन हुए हैं उसमें करंट अफेयर कहां से आई है। अब आपका नबार्ड मेन हुआ है, एसएससी का एक पेपर हो गया, इन दोनों पेपर्स के अंदर पुरानी करंट अफेयर आई है। अब क्या हम इससे कंक्लूड कर सकते हैं कि आरबीआई असिस्टेंट में भी पुरानी ही करंट अफेयर आएगी? नहीं, क्योंकि जो बैंक के पेपर होते हैं वो डायनेमिक मैकेनिज्म से बनते हैं। डायनेमिक मैकेनिज्म का मीनिंग होता है कि जो पेपर सेटर है वो डेली बेसिस पे अपने क्वेश्चन, उनके क्वेश्चन बैंक पे डालता रहता है और वहां से रैंडम मेथड से क्वेश्चन पेपर पिक होता है, तो नवंबर तक की भी आ सकती है। अब पुरानी भी आ सकती है, नई भी आ सकती है, कुछ भी क्लियर नहीं है और कंपटीशन है टफ, क्योंकि अधिकांश लोग इसमें वो पास हुए हैं जिनके प्री के अंदर 90 से अधिक हैं, सिर्फ महाराष्ट्र को छोड़कर। तो अधिकांश लोग ऐसे हैं जो पूरी जी जान लगा रहे हैं इस पोस्ट को लेने के लिए और सब इक्वली कंपिटेंट हैं। और ये भी हमें नहीं पता है कि फाइनली ये जो नंबर ऑफ कैंडिडेट उन्होंने शॉर्टलिस्ट किए थे ये 4 गुना है, 5 गुना है, 10 गुना है वैकेंसीज के, ये किसी को नहीं पता। तो अगर ये 8 गुना है तो 1 8 में से होना है, 6 गुना है तो 1 6 में से होना है, 10 गुना है तो 1 10 में से होना है। तो क्या मैं एक भी नंबर अफोर्ड कर सकता हूं कि मेरा ना आए? नहीं कर सकता। तो इसलिए मेरा मानना यह है कि सेफ रिकॉर्ड्स ये है कि मार्च में एग्जाम होना था, आप तैयार थे, अचानक ही पोस्टपोन हुआ, दैट मीन्स नवंबर से लेकर मार्च तक आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, अक्टूबर से भी पढ़ा हो सकता है, अक्टूबर 19। अब उसके बाद हर महीने हम आपको कहते रहे कभी भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, तो आप हर महीने पढ़ते रहे हो और अब ये नवंबर की डेट आ गई है। तो इसका मतलब ये है कि सेफ रिकॉर्ड्स यही है कि मैं अक्टूबर 19 या नवंबर 19 ऑनवर्ड सारा पढ़ूं, और कहां से पढ़ूं? कोई सोर्स चाहिए, तो मैंने आपको एक सोर्स बता दिया, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में दे दिया। इसमें से 2019 की पीडीएफ और 2020 की पीडीएफ आप सब्सक्राइब कर लो और वहां से अक्टूबर 19 ऑनवर्ड्स रिवाइज कर लो, सिर्फ फास्ट रीडिंग कर लो। अभी बहुत दिन है, 40-50 दिन है आपके पास, 40 दिन तो है ही, आज 22 तारीख को एग्जाम है, आज 13 है, 40 लगा लो, 39 लगा लो। तो इसको आपने टाइम दे के पढ़ लेना है, क्योंकि देखो जो बाकी सब्जेक्ट है उसमें आप सब इक्वल हो, बैंकिंग और करंट अफेयर आप में डिस्टिंक्शन पैदा करेगा। बैंकिंग की नॉलेज भी सबको नहीं है, मेरी बैंकिंग अवेयरनेस की वीडियो भी आपको बहुत मदद करने वाली है इस एग्जाम में, हर साल मदद की है इसने, और ये करंट अफेयर आपको बहुत मदद करने वाली है। तो इसको आप ध्यान से कवर कर ले, मेरे हिसाब से अक्टूबर 19 ऑनवर्ड्स एक बार अपनी निगाह से इसको निकाल दीजिए। आपने किया हुआ है क्योंकि आप तो पहले तैयार थे इस एग्जाम के लिए, और जब पोस्टपोन हुआ हम आपको हमेशा कहते रहे पढ़ते रहो, बिल्कुल भी कभी भी एग्जाम हो सकता है, तो आप हमेशा मेंटली प्रिपेयर हो, क्योंकि आप इस चैनल के सब्सक्राइबर हो जो राइट एडवाइस एट राइट टाइम देता हूँ। कभी भी आपने ब्रेक तो किया ही नहीं है पढ़ाई में, इसलिए जिन लोगों को लग रहा है इतना कैसे पढ़ेंगे, मेरा ख्याल इतना दिक्कत नहीं आएगा क्योंकि आप पढ़ते रहे हो, सिर्फ आपको अब क्या करना है, रिफ्रेश करना है, और रिफ्रेश जरूर करना है ये मान के चलिए, क्योंकि कोई आदमी इसमें आपको प्रेडिक्शन करके नहीं बता सकता कि पुरानी करंट अफेयर आएगी या नई आएगी या मिक्स आएगा। और यही ट्रू है एसबीआई जूनियर एसोसिएट के लिए भी। तो यदि आप एसबीआई जूनियर एसोसिएट की तैयारी कर रहे हैं वहां भी पुराने से अब तक करिए, और आरबीआई असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप पुराने से अब तक करिए, क्योंकि जो रीसेंट एग्जाम हुए हैं मेन के उन्होंने ये एक कंफ्यूजन हमारे लिए पैदा कर दिया है, क्योंकि उसमें पुरानी करंट अफेयर्स आ गई है। सो गॉड ब्लेस यू ऑल।